जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ मेरे प्यारे भाई सब खैरियत से होंगे। तो मेरे प्यारे भाई, जैसे आप जानते हैं मैं वीडियोस बना के लेके आता रहता हूँ कम फार्म ब्रीडर जोड़े के लिए। एक भाई ने बीच में वीडियो में कमेंट किया है, मेरा पैर बहुत लड़ता है। तो मेरे प्यारे भाई, आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं भाई, पैर क्यों लड़ते हैं और क्या वजह और मसले मसाइल होते हैं। तो इस टॉपिक हम बात करने वाले हैं। तो मेरे प्यारे भाई, एक आप छोटी सी रिक्वेस्ट है,